नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दोस्तों, आज हमने ये एक कीबोर्ड और माउस वायरलेस ऑर्डर किया था लॉजिटेक का MK220 इसका सीरीज़ है। तो दोस्तों, इस तरह की कुछ बॉक्स आती है इसकी। यहाँ पे बॉक्स पे कीबोर्ड और माउस और इसका डोंगल दिखाया गया है। यहाँ पे आपको शो होता है कि ये बैटरी जो इसमें दी गई है ये 24 महीने चलेंगी कीबोर्ड की, और ये माउस का 5 महीने चलेगा इसका बैटरी। और यहाँ दोस्तों मेंशन किया गया है कि ये AAA बैटरी जो है कीबोर्ड में लगेगी और AA बैटरी जो है माउस में लगेगी, और ये डोंगल वगैरह दिखाया गया है। और यहाँ कुछ QR कोड हैं आपके, जिससे आप इसके ऐप को और तमाम वेबसाइट वगैरह खोल सकते हैं। ये पीछे के साइड में कुछ की फीचर्स मेंशन किए गए हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कॉम्पैक्ट स्पेस सेविंग कीबोर्ड दिखाया गया है। दूसरा कंफर्टेबल माउस। तीसरा ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस पे काम करता है दोस्तों, और 10 मीटर की रेंज है इस कीबोर्ड और माउस की। बैटरी दोस्तों इसकी 24 महीने कीबोर्ड की चलेगी और 5 महीने माउस की चलेगी। और ये ऑटो स्लीप एंड ऑन ऑफ स्विच के साथ आते हैं। ऑटो ऑन ऑफ स्विच है, मतलब अगर आप यूज़ करते हुए अगर आप छोड़ देते हैं, ऐसे स्टैंड बाई पे छोड़ देते हैं, तो भी ये अपने आप ही ऑफ हो जाएंगे, जो आपकी बैटरी सेव करेगा। कुछ और की फीचर यहाँ मेंशन किए हैं दोस्तों। ये कीबोर्ड के फीचर हैं। स्पिल रेजिस्टेंट डिज़ाइन है इसकी, कि आप अगर कुछ लिक्विड वगैरह हल्का थोड़ा बहुत छींटा वगैरह पड़ जाता है तो वो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी कीबोर्ड को। और ड्यूरेबल की हैं जो 5 मिलियन की स्ट्रोक्स पे टेस्ट किए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये आप देख लीजिएगा दोस्तों, आप पॉज करके देख सकते हैं। और यहाँ कुछ और ये इसके बारे प्रोडक्ट के बारे में दिया गया है। ये चाइना का बना हुआ है दोस्तों, और इसकी प्राइस जो ये 1995 है, और ये दोस्तों हम लोगों को पड़ा है 1145 में पड़ा है दोस्तों। इस बॉक्स में ये देख सकते हैं आप, कीबोर्ड है 1 नंबर, माउस है 1 नंबर, एक रिसीवर है, AAA बैटरी है 2 ठो, और AA बैटरी है 1 नंबर, और डॉक्यूमेंटेशन है 1 नंबर। तो आइए दोस्तों इसको अनबॉक्स करते हैं। और ये कीबोर्ड है दोस्तों, इसको अभी साइड में रखते हैं। ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन है इसमें, आप देख सकते हैं। 4 AA और AAA बैटरी दी गई हैं। ये एक डोंगल है दोस्तों। डोंगल का साइज़ मुझे पसंद नहीं आया, ये काफ़ी बड़ा है, और जबकि मैं डोंगल छोटा प्रेफर करता हूँ। एक और डॉक्यूमेंट, ये माउस है दोस्तों। क्वालिटी तो बहुत अच्छी है दोस्तों, प्रीमियम क्वालिटी है दोस्तों। गेमिंग वगैरह के लिए बहुत ही अच्छा माउस है ये। आइए कीबोर्ड देखते हैं। कीबोर्ड की क्वालिटी दोस्तों बहुत ही प्रीमियम है, और बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज के कीबोर्ड हैं दोस्तों। ये कीबोर्ड स्पेस सेविंग है, काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन दिया गया है, और बटन की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। और पीछे की तरफ दोस्तों ये 2 स्टैंड दिए गए हैं, जिस पे 8 डिग्री मेंशन है। बाकी फंक्शन की हर एक तरह की इसमें दी गई है दोस्तों, आपको किसी की कमी नहीं है। और ये कॉम्पैक्ट डिज़ाइन भी है, आपको अगर कम जगह में और रखना है तो काफ़ी अच्छा ये कीबोर्ड है। गेमिंग के लिए काफ़ी अच्छा कीबोर्ड हो सकता है आपके लिए। और ये माउस भी बहुत ही अच्छा है। तो आइए दोस्तों इसको लैपटॉप में लगा के चेक करते हैं कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो मैंने मेरे लैपटॉप में ये कीबोर्ड और माउस कनेक्ट कर लिया है, और आइए देखते हैं इसका रिस्पॉन्ड कैसा है। और मैं
5-10 मिनट से यूज़ कर रहा हूँ और इसका रिस्पॉन्ड ठीक लग रहा है मुझे। एक बार आपको भी चेक करवा देता हूँ। और ये आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें एक प्रॉब्लम है कि ये बैक स्पेस बटन जो दिया गया है इसका, ये बैक स्पेस ये काफ़ी छोटा दिया गया है, जबकि बैक स्पेस और एंटर का बटन बड़ा होना चाहिए। बाकी कोई दिक्कत मुझे नहीं लगी दोस्तों, और ये प्रोडक्ट लेने लायक है। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट ये माना जाएगा। तो इसी तरह बस दोस्तों प्यार बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें दोस्तों। धन्यवाद।